तो आखिरकार आपकी फरमाइश पूरी हो चुकी है, लेकिन अब मैं एक झंझट में फंस गया हूँ। एंड तक जरूर देखना वरना असली मजा मिस हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम शौकीनों, तो आप सबकी डिमांड पर मैं आ गया हूँ एक और खबर के साथ। इन मासूम सी जानों को देखकर मैंने इन डव्स को खरीद लिया, लेकिन अब ट्विस्ट ये है कि मैंने एक पेयर 10 या फिर 100 पेयर खरीदे। तो दोस्तों अपने सेटअप की रौनक बढ़ाने के लिए मुझे और कौन से बर्ड्स खरीदने चाहिए, आपकी राय का इंतजार मुझे अगले व्लॉग तक रहेगा। बाय बाय।